दोस्तों, मैं हूं अमित और फोन रैकिंग नई वीडियो में आपका स्वागत है। और आज फाइनली काफ़ी हफ्तों की वेट के बाद मेरे पास आ गया है Xiaomi का Mi Band 3। इंडिया में कब आएगा वो मुझे नहीं पता। इसकी प्राइसिंग, ऑफिशियल लिंक या फिर परचेज लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, जहां से आप इसको खरीद सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने इसको इंपोर्ट किया है गेयरबेस्ट से, जहां पर मुझे कोई कस्टम ड्यूटी नहीं लगी। प्रोडक्ट फटाफट मेरे घर पहुंच गया और चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। और मैं आपको दिखाता हूँ इसके बैंड के फीचर्स और इसको अगर आप कंपेयर करना चाहेंगे Mi Band 2 से, या फिर अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको क्या क्या मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस बैंड की अनबॉक्सिंग। और इस वीडियो में मैं आपको कर रहा हूँ अनबॉक्सिंग Xiaomi के Mi Band 3 फिटनेस ट्रैकर की। ये है इसकी रिटेल पैकेजिंग और मैंने इसको खरीदा है gearbest.com से, जहां पर अगर आपको खरीदना है तो इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। और यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन चाइनीज लैंग्वेज में है। बैटरी इन्फॉर्मेशन दी है जो 110 mAh और थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। दिखने में काफी ब्यूटीफुल क्यूट लुकिंग प्रोडक्ट दिख रहा है यहाँ पर। चलिए करते हैं इस पैकेज की अनबॉक्सिंग और मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको क्या मिल जाता है। जैसे आप इस पैकेज को खोलेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मिल जाएगा ये Mi Band, जिसके ऊपर आपको मिल जाता है OLED डिस्प्ले। एक स्टैंडर्ड रबराइज्ड स्ट्रैप आपको यहाँ पर मिल जाता है और उसके अलावा आपको मिल जाएंगे कुछ रीडिंग मैनुअल्स और एक छोटा सा चार्जिंग केबल। अब मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको क्या इंफॉर्मेशन बुकलेट मिल जाती है। यहाँ पर हालांकि सब कुछ है चाइनीज में, लेकिन ये हम इसको भी स्किप करते हैं और मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पर फिटनेस ट्रैकर दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक डमी वो लगा हुआ है। ये है एक्चुअल स्ट्रैप, जहाँ पर आपको बेसिकली कुछ साइजेस मिल जाती हैं आपके हाथ के या फिर ब्रिस्ट के साइज के हिसाब से आप इसको पहन सकते हैं। स्टैंडर्ड वही डिजाइन आपको मिल जाती है और ये है एक्चुअल बैंड। अभी आप अगर यहाँ पर फोकस करेंगे तो कुछ आपको ध्यान से देखने मिलेगा कि बेसिकली यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका हार्ट रेट सेंसर और पीछे की तरफ कुछ सेंसर्स और आगे की तरफ आपको मिल जाएगा ये डमी इंफॉर्मेशन। हालांकि आपको इसको निकालना पड़ेगा, जिसके बाद एक्चुअली ये बैंड आपको यूज करने लायक हो जाएगा। अब मैं इसको अंदर इसके इंसर्ट करता हूँ और करते हैं हम इसको पेयर अप अपने स्मार्टफोन के साथ, जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि चाइनीज लैंग्वेज में लिखा हुआ है कि आपको इसके साथ पेयर करना है। और कुछ इस तरह से आप इस स्ट्रैप को यहाँ पर लगा सकते हैं और यहाँ पर इंफॉर्मेशन क्लियरली कुछ दिया हुआ है कि आप इसको अपने स्मार्टफोन के साथ पेयर करना है। यहाँ पर मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ Mi Fit एप्लीकेशन अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन के अंदर, जहाँ अंदर मुझे यहाँ पर ऑप्शन एक मिल जाएगा कि मैं इस ट्रैकर को ऐड कर पाऊंगा। आपको Mi Fit एप्लीकेशन के अंदर कुछ ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे कुछ इस तरह से, जहाँ पर आपको ऐड करना है बैंड और वो पूछेगा कि कौन सा बैंड। इट्स गोइंग टू सर्च फॉर द सेम और कुछ सेकंड्स के बाद, हालांकि ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, उसके बाद आपको यहाँ पर बैंड मिल जाएगा। टैप बैंड टू पेयर, तो यहाँ पर आई जस्ट टैप द बैंड, इट्स पेयरिंग और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वहां पर पेयरिंग शुरू हो चुका है। इट विल टेक अ फ्यू सेकंड्स टू कंप्लीट द पेयरिंग एंड इट सेज पेयर्ड सक्सेसफुली। जैसे ये बैंड फर्स्ट टाइम सेटअप हो गया, इंस्टेंटली यहाँ पर एक फर्मवेयर अपडेट आ गया है जो यहाँ पर बैंड के ऊपर डाउनलोड हो रहा है और यहाँ पर हो गया है फर्मवेयर अपडेट कंप्लीट। इट सेज यू कैन सी द स्टेप्स एंड इंफॉर्मेशन हियर। लेट मी जस्ट क्विकली गो थ्रू दीज ऑप्शंस। तो यहाँ पर लिखा हुआ टैप द बैंड, लॉन्ग प्रेस टू कंफर्म, टैप द बैंड टू let it go back to the last page, single tap, long press to confirm anything. You can also swipe up to unlock and the right way to wear this. So ये थोड़ा बहुत information हमें यहाँ पर दिया हुआ है। Let's go back and it says this is how it's still updating. Again firmware update होने के बाद थोड़ा समय लगेगा इसको वापस से इंस्टॉल होने में। तो दोस्तों हालांकि ये फर्स्ट टाइम है तो थोड़ा बहुत सॉफ्टवेयर अपडेट्स हमें मिल जाएंगे, लेकिन जनरली अगर मैं स्टैंडर्ड इस बैंड की बात करूं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा करीब 20 दिन का बैटरी। यू ऑल्सो गेट हार्ट रेट ट्रैकर इन दिस एंड कंपेयर टू द अर्लियर Mi Band 2, जहाँ पर आपको 1.5 मीटर्स तक वाटरप्रूफ का फीचर था, मतलब आप स्विमिंग कर सकते हैं। यहाँ पर 50 मीटर्स तक आप इसको सबमर्ज कर सकते हैं, तो वो भी एक अच्छी बात है यहाँ पर इस बैंड के अंदर। और कुछ और ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, जैसे कि स्क्रीन लॉक ऑप्शन, जहाँ पर आप इस बैंड के थ्रू आपके फोन को अनलॉक कर सकते हैं। उसके अलावा आपको अलार्म ऑप्शन है, आइडल अलर्ट है। बेसिकली अगर आप बहुत देर तक बैठे रहेंगे तो वो कंटिन्यूअसली आपको अपडेट करता रहेगा कि अब उठिए और थोड़ा बहुत वॉकिंग कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंफॉर्मेशन अभी चाइनीज में है, तो लेट्स सी इफ आई कुड चेंज दिस ऑप्शन। तो दीज आर ऑल द बैंड रिलेटेड इंफॉर्मेशन, जैसे वेदर सेटिंग्स इज फॉर हैदराबाद, बैंड find phone ringtone, so this is the default tone. I can change it to default itself. Heart rate detection, I can keep it enabled and automatic heart rate detection. तो यहाँ पर थोड़ी बहुत बैटरी खत्म हो जाएगी, लेकिन I can keep it for every 1 minute. It should start detecting my heart rate and lift view to get the information. Yes, all day, turn on time. So इसका पॉइंट ये है कि जैसे आप इसको उठाओगे तो कुछ इस तरह से यहाँ पर टाइम और
डेट आपको दिख जाना चाहिए। यू कैन ऑलवेज मेंशन एनेबल दीज थिंग्स हियर। और उसके बाद कुछ और ऑप्शंस भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। फाइंड बैंड ऑप्शन के थ्रू आप जैसे ही बटन दबाएंगे तो यहाँ पर वाइब्रेशन शुरू हो जाएगा। तो ये कुछ छोटे मोटे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। डिस्कवरेबल मोड इज लाइक यू कैन ऑल्सो डिस्कवर इट एंड कीप इट डिस्कवरेबल। और उसके अलावा कुछ ऑप्शंस यहाँ पर आपको इस तरह से मिल जाते हैं। अगर आपको ज़्यादा जानना है तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शंस आपको कुछ इस तरह से मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूँ इस बैंड की, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखेंगे बाय फर्स्ट व्यू, जैसे ही आप इसको उठाएंगे अपने हाथ के अंदर बैंड के, मतलब ऐसे रेज करेंगे तो बेसिकली आपको कुछ इस तरह का इन्फॉर्मेशन दिखना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर डेट भी विजिबल है जो है 22 जून और चाइनीज में भी इन्फॉर्मेशन है। तो आई ट्राई टू फिगर दैट आउट इफ आई कैन चेंज दैट, but I don't commit it for now. Steps obviously 0 because I just unboxed this package. Or heart rate information I have not worn it yet because this has just been unboxed again, so it should take a while, but yes, this should also be showing up here. And this is what the kind of information which we get. And also it shows the current temperature. This is again from internet I guess, and this is for Hyderabad, so it says thunderstorm. And of course some messages and other information is being showed here. So you can also enable the stopwatch here. And to start this we need to keep it this way और यहाँ पर स्टॉप वॉच शुरू। So basically ये सारे डिफॉल्ट फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। So दोस्तों ये था एक अनबॉक्सिंग Xiaomi के Mi Band 3 बैंड का, और मैं कर रहा हूँ इस बैंड का गिव अवे करने के लिए, जीतने के लिए आपको एक चीज करनी है। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दी है, आपको वहां पर जाना है और मुझे बताना है कि आपको इस बैंड का बेस्ट प्राइस क्या मिला। जो भी आपको प्राइस दिख रहा है वो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बता dीजिए और मुझे बताइए कि आपको मैं गिव अवे का विनर क्यों सेलेक्ट करूं। और उसके बाद एज यूजुअल आपको हमारे वीडियो को आपके सारे फेवरेट सोशल नेटवर्क्स के ऊपर शेयर करना है और सब्सक्राइब रहना है हमारे चैनल के ऊपर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। सो बस इतना से दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और सब्सक्राइब रहिए फोन रखकर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मैं हूं अमित और मैं मिलता हूं आपको हमारे अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।